मैं हॉर्निटस हूँ, जड़ी बूटियों की ताकत से बना। खांसी को धीरे धीरे शांत करता हूँ, गले को आराम देता हूँ। मेरा असर प्राकृतिक है, अंदर से ठीक करने का। मैं बेनेड्रिल हूँ, खांसी को शांत करके सुकून देता हूँ, गले की परेशानी को कम करता हूँ और शरीर को आराम महसूस करा हूँ। मैं कोरेक्स हूँ, खांसी को सीधा कंट्रोल करता हूँ। जब हालत बिगड़ने लगे मैं तेजी से असर दिखाता हूँ। मेरी ताकत तेज है, इसलिए मुझे हल्के में लेना सही नहीं। मैं हिमालय कोफलेट हूँ, जड़ी बूटियों की ताकत लेकर आता हूँ। खांसी को धीरे से शांत करता हूँ, गले को सुकून देता हूँ। मेरा तरीका प्राकृतिक है। मैं डेल्सिम हूँ, खांसी को चुप कराने में माहिर। धीरे धीरे असर करता हूँ ताकि राहत लंबी चले। बार बार परेशान करने वाली खांसी